अरे ये लड़की यहाँ भी आ गया। ओ तो उसके हाथ में वो क्या है? लगता है ये खाने में बहुत ही स्वादिष्ट है, तभी ये लड़की मजे से खा रही है। हाँ, ये काम करता हूँ, जो नीचे गिर गया है उसको मैं भी थोड़ा खा के देखता हूँ। अरे वाह, खुशबू तो बढ़िया आ रहा है, खा के तो मजा आ जाएगा। अरे वाह, इतना टेस्टी है यार, मुझे और खाने को मन कर रहा है। अरे मैडम थोड़ा और दो ना। अरे बाबा रे, मरते मरते बच गया। ये क्या कर रही हो मैडम? मुझे मारने की प्लान है क्या? यार इस लड़की का कोई भरोसा नहीं, जल्दी से खा के यहाँ से कल्टी मार लेता हूँ। वैसे भी ज्यादा लालच करना नहीं चाहिए। अरे बाप रे, पेट एकदम फूल गया रे। दोस्तों वीडियो को लाइक कर देना।